सो गाइस, आज मैं आपको बताने वाला हूँ यूट्यूब से कॉपीराइट फ्री ऑडियो डाउनलोड कहाँ से करें। यूट्यूब लाइब्रेरी से। और आपको क्रोम में आ जाना है। इसमें यूट्यूब पर क्लिक करना है। यूट्यूब पर क्लिक करने के बाद अब आपको ऊपर थ्री लाइन दिख रही होगी, उस पर टैप करना है। टैप करने के बाद आपको यूट्यूब स्टूडियो पर थोड़ी देर होल्ड कर रखना है। होल्ड करने के बाद ओपन न्यू टैब इन ग्रुप, इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद गाइस आपको यूट्यूब के नीचे दो लोगो दिख रहे होंगे। सेकंड बार पे क्लिक करना है। अब आपको ये देख सकते हो, सबसे नीचे सॉन्ग वाला आइकन दिख रहा होगा। अब यहाँ से आप कोई भी ऑडियो डाउनलोड कर सकते हो, अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हो। इस ऑडियो से आपकी वीडियो में कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। देख सकते हो गाइस, यहाँ आपको सभी प्रकार की ऑडियो मिल जाएगी।